उत्तर प्रदेश का एक ऐसा चमत्कारी मंदिर जहां रात में बजती है पायल। हम आपको बता दें, शारदीय नवरात्र लगते ही चारों तरफ उत्साह देखने को मिल रहा है। जगह जगह पंडाल लगाकर मां आदिशक्ति की प्रतिमा को स्थापित कर पूजा अर्चना की जा रही है। वहीं आज हम आप बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जनपद में स्थित मां माहेश्वरी धाम की, जो चमत्कारी मंदिर बताया जा रहा है। मान्यता है कि यहाँ रात में मंदिर के अंदर से पायल की आवाज़ आती है। उस वक्त मंदिर के कपाट बंद कर दिए जाते हैं। मंदिर ये बहुत ही प्राचीन मंदिर है और हमीरपुर जिले में ही नहीं, पूरे बुंदेलखंड और भारत में ये प्रसिद्ध मंदिर है। जैसे कि यहाँ की मान्यता है कि यहाँ पर रात में जो भी श्रद्धालु रुकते हैं, तो उनको यहाँ पर पायलों की आवाज़ सुनाई देती है। माँ किसी न किसी रूप में उनको दर्शन देती है, लेकिन रात में यहाँ पर किसी को भी प्रवेश करने से मना किया गया है कि कोई यहाँ पर रात में रुक नहीं सकता है। लेकिन फिर भी कुछ लोग यदि श्रद्धालु रुक जाते हैं, तो उनको माँ के यहाँ होने का एहसास होता है। क्या कोई ऐसा कुंड है जिससे हाँ, यहाँ पर एक ऐसा चमत्कारी कुंड है कि ऐसी लोगों की यहाँ मान्यता है, जो श्रद्धालु यहाँ पर आते हैं, उनकी ऐसी मान्यता है कि वहाँ पर माँ के कुंड में अगर कोई उनको नींबू या लौंग का जोड़ा या पान का टुकड़ा कुछ भी उनको प्रसाद के रूप में माँ को प्राप्त हो जाता है कुंड में हाथ डालने से, तो माँ उनकी इच्छा को पूरी कर देती है। कितने भक्त अभी तक दर्शन कर गए? क्या अभी तक लगभग सुबह से यहाँ पर 50,000 श्रद्धालु दर्शन करके जा चुके हैं और वो भंडारे के रूप में प्रसाद भी 9 दिन तक यहाँ लगातार चलता रहता है। प्रसाद पाके जा चुके हैं और लगभग अभी 50,000 श्रद्धालु और आने की संभावना है। मां माहेश्वरी धाम जनपद हमीरपुर मुख्यालय से करीब 60 किलोमीटर की दूरी पर भेड़ी डांडा गांव में स्थित है। मंदिर के पीछे से बेतवा नदी बहती है। माना जाता है कि यह मंदिर 52 शक्तिपीठों में से 22वां शक्तिपीठ स्थान है। चैत्र के नवरात्रि में यहाँ विशाल मेला महोत्सव का आयोजन होता है। पूरे नवरात्रि में लगभग 50 लाख से अधिक भक्त यहाँ दर्शन के लिए पहुँचते हैं। स्थानीय पुजारी का कहना है कि रात्रि में यहाँ मंदिर के अंदर से पायल बजने की आवाज़ें आती हैं, जो कई बार भक्तों ने भी सुनी हैं। और आपको बता दें, जैसे ही पायल की आवाज़ बजती है, मंदिर के कपाट बंद कर दिए जाते हैं। है भगवान, ये माँ का है अपने यहाँ जो है माँ मैश्री धाम का, ये माँ का शक्तिपीठ है। यहाँ जो है कोई भी भक्ति और जो श्रद्धा से आता है, तो माँ अपने उससे उसको कुछ ना कुछ प्रभाव दिखा देती है। और यहाँ जो है जैसे रात के वगैरह रहते हैं, तो पायलों की आवाज आती है। आसपास जैसे कोई वगैरह नाचता हो, इस प्रकार से जो है यहाँ हमको है ना आहट मिलती है और जो लोग भक्त लोग होते हैं उनको भी मिलती है। ये नहीं नहीं नहीं, क्योंकि ये जो है 11 साढ़े 11 से चालू होता है, फिर चाहे वही 12 1 2 बजे तक रहता है ये सिस्टम। और अरे ये तो कभी कभार होता है, रोज थोड़ा होता है, रोज थोड़ी माँ आती है, कभी कभार आती है माँ के पास ये जानकार और जो है ये मिलती है, तो कभी कभार मिलती है। बताया जाता है कि मां माहेश्वरी देवी की प्रतिमा के नीचे एक चमत्कारी कुंड भी है, जिसका जल कभी खाली नहीं होता। रोजाना हजारों श्रद्धालु इस कुंड से जल लेते हैं, लेकिन उसका जल जस का तस भरा रहता है। मान्यता है कि कुंड सीधे पाताल लोक से जुड़ा हुआ है। इसकी गहराई अभी तक कोई नाप नहीं पाया है। कभी कभी भक्त उस चमत्कारी कुंड में हाथ भी डालते हैं, तो चमत्कार से उनके हाथों में लौंग या नींबू का जोड़ा आ जाता है, जिससे उनकी मनोकामना पूर्ण हो जाती है। जय माता की। मंदिर का ये इतिहास है कि ये मंदिर बहुत पुराना है, लगभग मतलब पता नहीं है किसी को कितना पुराना है। और यहाँ की आस्था अच्छी है, जो भी यहाँ जो भी मनोकामना लेके आता है वो पूरी होती है। और हम लोग